मॉर्निंग में इस साइड में घुमा के देखिए कितना घूमती है, बस इतना ही घूमती है। ऊपर ऊपर लगता है, ऊपर देखिए, ऊपर नहीं जा रही है, ऊपर जाने पे दर्द होता है। दर्द हो रहा है, टच हो रही है। नीचे भी होने में खिंचाव महसूस होता है अच्छा, इधर। हाथ में दर्द है, हाँ, वो दर्द हाथ में आता है, हाथ में दर्द जैसे दर्द हाथ में आता है। है। और पीठ में कितना आ गया? पीठ में यहाँ तक जा रहा है, ये नीचे तक जाता है। कितना आ गया? कितना नीचे आता है? कितने दिन हो गए आपको? मुझे 5-7 दिन हो गए। तो क्या ऑर्थोपेडिक वाला से दवाई ली? दवाई ली थी, उससे उससे थोड़ा बहुत आराम मिलता है, जब तक दवाई का असर रहता है उसके बाद वापस। एडजस्टमेंट करना पड़ेगा सर्वाइकल का। और कोई विशेष बात इसके अलावा? विशेष बात शायद हाँ, ये यहाँ पे एक नस भी है जो मेरे दर्द करती है ज़रा काम करने पर, उसका भी प्रॉब्लम है। आवाज़ आती है उसमें? हाँ। ठीक। सर ने मेरा ट्रीटमेंट किया है अभी, उसके बाद मुझे काफ़ी फ़र्क है, जो मेरी गर्दन का मूवमेंट था काफ़ी खुल गया है, पहले से काफ़ी आराम है। मेरा पूरा सर्वाइकल का मैंने पूरा सेट किया है, काफ़ी आराम है। अभी थोड़ा बहुत हल्का सा दर्द है, जो बोल रहे हैं कि वक्त के साथ जाएगा। एक बार और दिखा देना, यदि दर्द रहे तो कल, नहीं तो कोई खास बात